إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول سبحانه وتعالى في محكم التنزيل الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير زاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه حاضرین جمعہ خواتین ملت خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بقرہ کی ایک آیت تلاوت کی اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حج کے دن کچھ خاص مہینے جو بھی آدمی حج کو جاتا ہے اس کو چاہیے بےہودگی کے کام غلط کام گالی گلوچ نہ کرے اور جو کچھ تم جاتے ہو حج کو تو تقوی اختیار کرو توشہ کر لو یعنی تقوی اختیار کرو مجھ سے ڈر کر زندگی گزارو اے عقل والو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو آدمی کے حج کیا غلط کام گناہ کے کام نہیں کیا بےہودے کام نہیں کیا اس کو اتنا ثواب ملتا ہے کہ اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں ایسا پاکیزہ بن کے لوٹتا ہے حج سے وہ جیسے کہ اس کی ماں نے اس کو جنا ہو یعنی چھوٹے بچے کے پاس کون سا گناہ ہے ابھی پیدا ہوا بچہ اتنا پاک حج ہے یہ الحمدللہ لوگ حج کر کے واپس ہونا شروع ہو گئے اللہ کی بڑی مہربانی ہے کہ اس حج کے دوران کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا اگرچہ کہ بہت سارے لوگ چھوٹے بہانے کر کے ادھر ادھر کی افواہیں پھیلاتے ہیں اللہ ان کو توفیق دے حج اسلام کی ایک بہت بڑی عبادت ہے اور زندگی میں ایک ہی بار فرض ہے جب بھی حج کو جاتے ہیں حاجی لوگ تو ہر جگہ ان کے لیے کیمپ رکھے جاتے ہیں ان کو تربیت دی جاتی ان کو بتایا جاتا کیسے حج کرنا ہے کیا کرنا ہے ساری چیزیں بتائی جاتی ہیں الحمدللہ بہت ساری باتیں جو بہت خطرناک ہوتی ان کو بتاتے نہیں کچھ لوگ لیکن بتانا چاہیے اس لیے کہ حج کے اندر بھی شرک ہے جو آدمی کے نیت غلط ہے اس کی اللہ کے لیے حج نہیں کرتا دنیاوی مقصد کے لیے حج کرتا ہے تو ایسے لوگوں کے حج کے اندر ریاکاری ہے ایسے لوگوں کا حج قبول نہیں ہوتا یہ سب باتیں بھی اس کے اندر ہوتی ہیں پہلے لوگ جایا کرتے تھے یہاں سے بمبئی پھر بمبئی سے کشتی سے جاتے تھے جدہ کو سات دن آٹھ دن لگتے تھے بڑا دشوار گزار سفر تھا اس میں ہم نے جو بدعتیں دیکھی وہ یہ تھی کہ جو بھی حج کو جاتے ان کو بڑی پھول مالائیں پہناتے تھے ہر آدمی جو بھی رشتہ دار ہوگا کچھ بھی ہوگا ایک پھول کا مالا ڈال کے گلے مل کے رخصت اور رخصت کرے گا جو بالکل ناجائز ہے اسی طرح ہم نے دیکھا مدراس سے نکل کے بمبئی تک جو ٹرین جاتی تھی لوگوں نے بتایا ہر جگہ اسٹیشن میں لوگ جہاں جہاں ٹرین رکتی ہے وہاں موجود رہتے اور پھول مالائیں خوب رکھتے اور خوب پہناتے ان کو اور حاجیوں کا جو ڈبہ ہوتا اس میں بھی پھول مالائیں ایسی سب بدعتیں تھیں
अब तो खैर हर जगह से वो सब ख़त्म ही हो गया। अब जो हाजी आते हैं उनके ताल्लुक से हमको गौर करना चाहिए। एक बात तो ये है कि हाजी जो आते हैं उनका इस्तकबाल करने के लिए लोग जाते हैं, एयरपोर्ट जाते हैं, मर्द लोग जाएं कोई हरज की बात नहीं, औरतें जाएं तो बड़ी अपने बड़ा अपना ख्याल करना चाहिए, मर्दों के साथ इख्तलात ना हो, पर्दे में रहें, मर्दों से हटकर रहें, उनके साथ घुल मिल ना जाएं, उसका ख्याल करना चाहिए। अगर उस तरह की बात नहीं हो सकती तो नहीं जाना चाहिए औरतों को, मर्द लोग जाएंगे उनका इस्तकबाल करेंगे, ठीक है। हाँ, हज को आने वाले मुआना का भी कर सकते, गले मिल सकते। अनस रजी अल्लाह तआला से पूछा गया कि अल्लाह के रसूल के सहाबा में गले मिलने का रिवाज था क्या? तो कहा नाम, इदा कदिमु मिन सफर, सफर से आए तो गले मिलते थे। तो हज भी एक सफर है और बहुत बड़ा सफर है, गले मिलने का सबूत है, गले मिल सकते हैं, चाहे एक मरतबे मिले, तीन मरतबे मिले, उसका सबूत तो है। लेकिन दूसरा फूल माला वगैरह उनको पहनाना ये बिल्कुल बिदअत है, ये हिंदुओं का रिवाज है, इस्लामी रिवाज नहीं है, इससे बचना चाहिए। दूसरी बात ये होती है कि जो लोग हज से आते हैं औरतें रहती हैं उसमें, बहुत सारे लोग मर्द लोग उनसे हाथ मिलाते हैं, जैसे ईद में मिलाते हैं वैसे हज के आते भी हाथ मिलाते हैं, जायज नहीं। किसके लिए जायज है? माँ बाप, बेटे बेटी, उसी तरह जो है आप देखेंगे फूफी है, खाला है, सगी बहन है, हाँ सब हाथ मिला सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं। और चाहे तो उनकी पेशानी का बोसा भी ले सकते हैं, माँ है, दादी नानी है, फूफी हैं, खाला हैं, हाँ उनके पेशानी का भरोसा भी ले सकते, कोई हर्ज की बात नहीं। लेकिन दूसरे लोगों से हाथ मिलाए उनके हज का सवाब भी कम हो जाएगा और ये मिलने वाले गुनहगार होंगे। आमतौर पर ऐसा करते हैं कि मोहल्ले की कोई औरत है, मोहल्ले वाले जाकर उससे हाथ मिलते, खाला खाला बुलाते हैं उसको, दादी दादी बुलाते हैं, समझते हैं कि हमारी खाला है, नहीं मिलाना चाहिए, आपको गुनाह होगा और उनके हज के सवाब के अंदर कमी होगी। उसी तरह आप देखते हैं चाची, चचा की बीवी, ताया की बीवी, उनसे भी हाथ नहीं मिला सकते आप, उसका भी ख्याल कीजिए। ऐसे नहीं समझना चाहिए सब चाची तो हैं, ताया ताई माँ तो हैं, उनसे हाथ मिलाने में क्या है? नहीं मिला सकते। आयशा रज़ी अल्लाह ताला ने कहती हैं, मा मस्सत यदु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यद इमरातिन कत्तु, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में कभी किसी औरत से हाथ नहीं मिलाया। बैत के लिए भी आती औरतें, मर्द आते तो हाथ मिलाते, उनसे बैत लेते, ये गलत काम नहीं करना, यह गलत काम नहीं करना, ठीक। औरतें आती तो बोलते बस ज़बानी बोलो, वहीं से किसी से हाथ मिला नहीं अल्लाह के रसूल, बैत करो, नहीं हाथ नहीं मिला। सूरह मुमतहिना के अंदर उसका पूरा वाकया भी जिक्र है कि अल्लाह के रसूल किन बातों की बैत लेते थे। लिहाजा अगर बड़ी औरत भी है नहीं मिलाना चाहिए हाथ उससे। इस तरह जितने लोग हैं उनका ख्याल करना चाहिए कि साहब उनसे हाथ मिलाना जायज है क्या? जायज नहीं तो क्यों मिलाते हैं, उसका ख्याल कीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी सफर से आते दो रकात मस्जिद में नमाज पढ़ के घर को जाते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे मुसलमानों के रसूल, सरदार, सबसे बड़े थे, इसलिए मस्जिद में बैठ के सबका हाल चाल मालूम करते, क्या हुआ, कैसे हुआ, किधर हुआ। उनका तफसीली वाकया तबूक के मौके पर आया है, सूरह तौबा के अंदर उसकी तफसील है। हज के बाद जब लौटे अल्लाह के रसूल, घर नमाज पढ़कर घर को गए किया, ये नहीं है जिक्र। उसकी वजह यह समझ में आती है, सारे लोग तो हज को गए ना,
जितने मुसलमान थे सभी लोग हज को गए, तो फिर अल्लाह के रसूल जो मदीने में रह गए थे मुसलमान, उनका हाल चाल मालूम करने के लिए मस्जिद में बैठते थे। अगर हज के मौके हज पर वापस आते वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद को नहीं गए तो ठीक है, कोई बात नहीं। तो लिहाजा अगर हाजी अगर चाहे तो घर जाने से पहले दो रकात अपने मोहल्ले की मस्जिद में नमाज पढ़ के घर को जाए, अगर नहीं तो कोई हरज की बात नहीं, कोई जरूरी नहीं है। हाजी जब लौट कर आया है तो साफ सुथरा है, दुआ के लिए कह सकते घर को जाने से पहले भाई हमारे लिए दुआ कीजिए, अल्लाह ताला आपके गुनाह को माफ करें, अल्लाह ताला आपका खातिमा बिल खैर फरमाए, कोई एक जुमला दो जुमला कह दिया हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, तो दुआ ले सकते हैं। उसके लिए कोई एयरपोर्ट भी जाता है दुआ लेने के लिए, कोई हरज की बात नहीं। जैसा कि मैंने कहा हाजियों का इस्तकबाल किया जाता है, कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन कोई भी उसके अंदर बिदअत की बात ना हो, गलत बात ना हो। हाजी लोग आने के बाद कुछ ना कुछ तोहफे भेजते हैं अपने रिश्तेदारों को, जान पहचान के लोगों को। जमजम का सबूत है, आयशा रज़ियल्लाहु ताला ने जमजम ले गई मक्के से, बाकी कोई चीज नहीं लगे। अब हाजी लोग बहुत सारी चीजें लाते हैं, खजूर का भी कोई सबूत नहीं है कि अल्लाह के रसूल या आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा या साहबा खरीद कर गए, नहीं। साहबा तो मदीने वाले थे, खजूर तो मदीने पैदा होती, वो मक्के से क्या खरीद के ले जाएंगे, खजूर का कोई सबूत नहीं है। लेकिन हाजी लोग लाते हैं, तकसीम करते हैं, खैर अच्छी बात है, कोई बात नहीं। लेकिन हम लोगों से क्या गलती होती है इसको कबूल करते वक्त जमजम या खजूर ज़रा तनखीद करते हैं, चार खजूर इसके भेजे, इतना क्या जमजम दिए, ये बहुत बड़ी गलती है, ये बहुत बड़ी गलती है। उनकी कोई गलती नहीं, उन्होंने हैसियत के मुताबिक आपको दो खजूर भेजा, चार खजूर भेजा, आप क्यों कहते हैं इतना ही भेजे क्या? उसके बाद आपके दिल में रंज भी होता, साहब हमारे घर में इतने लोग हैं, क्या ये खजूर बांट बांट कर खाएंगे क्या, तोड़ कर खाएंगे क्या, कैसी कैसी बातें लोग करते हैं, इसका ख्याल कीजिए। बहुत सारे लोग जानमाज भी भेजते हैं, तस्बीह भी भेजते हैं, खैर सुरमे का रिवाज तो ख़त्म हो गया, पहले भू सुरमे का भी बहुत रिवाज था, जमजम खजूर तो हुआ, जानमाज और तस्बीह भी लाते हैं। तस्बीह का कोई सबूत नहीं है, तस्बीह गिने तो सवाब ज़्यादा, ऐसा नहीं है, उंगलियों में गिने तो सवाब ज़्यादा है, उसमें अगर तस्बीह जिसको कहते हैं उससे अगर गिनते हैं, बिदत नहीं है वो, हराम नहीं है, लेकिन सवाब कम मिलेगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया क़यामत के दिन उंगलियां भी गवाही देंगी, ये तस्बीह गवाही नहीं देगी। लिहाजा कोई तस्बीह ला के देते हैं, आप लेना चाहें तो ले लीजिए, जानिमा देते हैं तो लेना चाहें तो ले लीजिए। लेकिन होता ऐसा है एक ही घर में दसियों तस्बीह जमा हो जाती है, रखे रहते हैं, ये फुला दिए, ये फुला दिए, ये फुला दिए, ये क्या म्यूजियम है क्या? जानिमाज भी ऐसे ही बहुत सारे लोग लगे रखते हैं, आठ दस, आपको जो ज़रूरत नहीं दूसरों को दे देना चाहिए। हर वो चीज़ जो इंसान के पास काम की ना हो, यानी एक चीज़ है वैसी दूसरी चीज़ आ गई, तीसरी चीज आ गई, बेहतर ये कि आपके इस्तेमाल में तो दूसरों को दीजिए, उससे फ़ायदा होगा। हाँ, इस बात का ज़रूर ख्याल किया जाए, जो लोग हज को जाते हैं नक्शो निगार वाली जानिमाज लाते हैं, उसे मक्का बना हुआ है काबा, और जब मदीने का वो बना हुआ है रोज़ा, ऐसी जानिमाज में नमाज पढ़ना जायज़ नहीं, वैसी जानिमाज मत लीजिए। जाते वक्त हम ताकीद करते हैं ऐसी जानिमाज हरगिज़ नहीं लेना, फिर भी ला के कोई देते हैं तो खैर वैसी जानिमाज में नमाज पढ़ना आपके लिए जायज़ नहीं। दरगाह की फ़ोटो है या मक्का मदीने का जो जो नक्शा है उसको सब डाल के रखते हैं, नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबे घर में नमाज पढ़ रहे थे, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सामने की दीवार में या अलमारी कुछ भी कह चीजिए वहाँ एक पर्दा लगा के रखा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज नज़र पड़ी तो कहा इसको हटाओ, अमीती अन्ना किरामा की हादा, ये पर्दा हटाओ हमारे पास से। दूसरी हदीस में यूँ आया
कि एक आदमी ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह खमीज भेजी नक्शो निगार वाली। नफिल नमाज आप पढ़ते घर में, नमीज नमाज पढ़ते होते हो, वो नक्शो निगार पर आपकी निगाह पड़ गई। जो ही नमाज खत्म हुई फौरन बुलाए, ये ले जाकर उनको वापस करो, उनसे बोलो बगैर नक्शो निगार का कुर्ता है तो दो बोलो। अल्लाह के रसूल ने वापस कर दिया उसको। तो लिहाजा हर वो चीज जिससे आदमी की नमाज की तवज्जो हटती हो, वैसी चीज नहीं बिछाना चाहिए, वैसी जानिमाज पर नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। सीधा साधा जानिमाज है तो सबसे ज्यादा अफजल है, सबसे ज्यादा बेहतर है। और दूसरा एक तस्वुर ये भी आ जाता है, ये मक्का है, ये मदीना है, ये रोज़ा है, ये काबा है, वो भी एक गलत तस्वुर है। उस काबे की इज्जत है जो वहाँ मक्के में है, उस रोज़े का एहतराम है जहाँ जाकर हमको सलाम करना चाहिए जो मदीने में, उसकी तस्वीर रख के करेंगे तो पूजा हो जाएगी ना, तो इसलिए बहुत गलत बात है। इन बातों का भी ख्याल करना चाहिए। लिहाजा हाजी आते हैं, बहुत सारे हाजी शिर्क का काम करके भी आते हैं, उनका हज कबूल होता है कि अल्लाह को मालूम, रोज़े को जाके जाली चूमते और क्या क्या करते, कब्र के पास जाकर मन्नत मानते और दुआ करते, कब्रिस्तान की मट्टी उठा के ले आते छुपा कर, ये सब काम करते, शिर्क के बहुत काम करते। शिर्क जिसमें भी होगा वो इबादत अल्लाह कभी कबूल नहीं करेगा, वो हज की इबादत हो, नमाज की इबादत हो, किसी और चीज़ की इबादत हो। इस्लाम के अंदर इखलास पहली शर्त अमल के कबूल होने के लिए, मुसलमान है पहली शर्त इखलास। इखलास का मतलब ये होता है कि जो कुछ हम दें अल्लाह के लिए दें, दूसरे जरा भी हमारे ख्याल आया दूसरों का तो उतना सवाब कम हो जाता है, और कभी कभी तो ख्याल वो सवाब भी ख़त्म हो जाता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह काफ के अंदर आखिरी में इरशाद फरमाया, फमन का नयजु लिक़ा रब्बिही, जिसको ये उम्मीद है कि मरने के बाद दोबारा उठ के अल्लाह के पास सवाब के लिए आएगा, फल अमल अमलन सालिहा, शरीयत के मुताबिक उसको ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, वला युशरिक बिइबादत रब्बी अहदा, अल्लाह के साथ किसी चीज़ को किसी को शरीक नहीं करना, यह है। तो लिहाजा हज भी इसी नियत से करना चाहिए कि अल्लाह ने हम पर यह हज फर्ज किया है, जाना चाहिए। ये नहीं कि हज नहीं करूँगा तो लोग क्या करेंगे, क्या कहेंगे, ऐसी दूसरी चीज़ें शामिल हो गई तो रियाकारी हो गई, दिखावा हो गया। हाँ, हज के साथ व्यापार कर सकते हैं, उसका कुरान ने इजाज़त दिया है, मकसद है हज का, व्यापार भी कर सकते हैं, हज को जाते हैं ना, हाँ कर सकते हैं, लेकिन व्यापार के लिए हज नहीं, हज के साथ व्यापार कर सकते हैं, उसका ख्याल करना चाहिए। हर वो इबादत जिसके अंदर ज़रा भी शाइबा हो नियत की गलती का, तो ऐसा अमल अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं करता। मशहूर हदीस है उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नमल आमालु बिन्नियात, अल्लाह के यहाँ जो सवाब मिलेगा किसी भी नेकी का, नियत अच्छी है क्या उसको मिलेगा, नियत में खोट है तो सवाब नहीं मिलेगा। तीन इबादतों का जिक्र किया गया कि अल्लाह ताला उसको करने से पूरे गुनाह माफ़ कर देता। एक तो कोई नॉन मुस्लिम है इस्लाम कबूल किया, हाँ उसके सारे गुनाह जो पहले किया, शराब पिया, जिना किया, चोरी किया, क्या क्या किया, सब माफ़ हो जाता, खुलूस से दिल के साथ इस्लाम कबूल किया, एक। दूसरा ये है हिजरत किया तो उसके सारे गुनाह माफ हो जाते। हिजरत का मतलब यह है कि जिस मुल्क में आप हैं उस मुल्क में इबादत करने की आपको इजाज़त नहीं, नमाज नहीं पढ़ना, फलां नहीं करना, फलां नहीं करना, उस मुल्क को छोड़ के दूसरे मुल्क को चले जाना चाहिए, फिर उस मुल्क में कभी आना नहीं चाहिए, आए तो तीन दिन रह सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। अगर किसी जमाने वही मुल्क बेहतरीन मुल्क हो गया, इस्लामी मुल्क हो गया, जब भी नहीं आ सकते, अल्लाह के लिए जिस मुल्क को छोड़ दिए फिर वह नहीं आ सकते,
آئے تو تین دن جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سب کیے, زیادہ نہیں تھے مکہ میں, فوراً کے حج کر کے بھی فوراً واپس گئے. دو چیزیں ہوئی جو گناہوں کو پوری طرح معاف کر دیتی ہیں. تیسری چیز ہے حج, جو آدمی کے حج کیا گناہ وغیرہ کا کام نہیں کیا اس کے بھی سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یہ ہے عمرو بن عاص کی حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے اسے فرمایا ہے. تو دیکھیے اتنی بڑی عبادت ہجرت بھی اور حج بھی, لیکن حج کے اندر بھی کوئی ریاکاری آ گئی تو اللہ اس کو قبول نہیں کرتا ہے, اس کا خیال کرنا چاہیے. ابھی ہمارے یہاں دو چیزیں ہوئی, ایک تو بقرعید گئی اور پھر اس کا کیرلا ریلیف فنڈ کا معاملہ تھا. آدمی ہاں قربانی کرتا اللہ کے لیے, اچھے سے اچھا جانور خریدنا چاہیے, اللہ کے لیے قربانی دینی چاہیے, یہاں کوئی کمپٹیشن نہیں ہونا چاہیے. میں ایسا بکرا دوں گا تو لوگ کیا بولیں گے, بڑا بکرا لیں گے, لوگ کیا بولیں گے, یہ جو سوچتے ہیں نا یہی سب سے بڑی غلطی ہے. اس کی وجہ سے ہمارا اجر و ثواب پورا چلا گیا. حیثیت کے مطابق آدمی دے گا, نیتیں اچھی ہوں گی تو اللہ اس کا ثواب دے گا, اگر ویسی نیت نہیں ہے تو قربانی بھی قبول نہیں ہوتی. اسی طرح سمجھے کوئی بھی ہم نیکی کریں اس کے اندر غیر اللہ کی نیت آ جائے, لوگوں کا خیال آ جائے تو وہ چلے جاتا ہے ریا کے اندر. اور ریا کو اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے رسول نے فرمایا شرک ہے بولے تو اس کا خیال کرنا چاہیے. ریلیف فنڈ لیے الحمدللہ اللہ کے لیے دینا چاہیے, غریبوں کا خیال کرنا چاہیے, وہ جو بدحال ہو گئے لوگ بیچارے ان کا خیال کر کے دینا چاہیے. دوسری کوئی نیت نہیں ہوگی, سب دیے میں نہیں دے تو کیا بولیں گے, گئی آپ کی نیکی. اگر شیخ آپ نے دیا 1,000 2,000 50,000 دیا, لیکن نیت چونکہ آپ کی اللہ کی رضامندی کی نہیں تھی اس لیے اس کا ثواب نہیں ملے گا. جب نیت اچھی ہوتی ہے تو ہر چیز کا ثواب ملتا ہے. بعض سلف صالحین کہتے ہیں میں اپنے ہر کام میں اللہ کی رضامندی کا خیال کر کے کرتا, کھانا کھاتا جب بھی سوچتا اللہ اس کا ثواب دے گا, میں اللہ کے لیے کھاتا ہوں, بھوک کے لیے کھاتے ٹھیک ہے میں اللہ کے لیے کھاتا ہوں. اللہ کے لیے کھانے کا کیا مطلب ہے, کہتے ہیں یہ نیت ہے بھوکا رہوں گا تو عبادت نہیں ہوگی نا, پیٹ رہے گا طاقت آئے گی اللہ کی عبادت کروں گا. کھانے میں پینے میں سونے میں جاگنے میں ہمیشہ نیت کرتا اللہ کی. ہمارے بعض سلف صالحین کہتے ہیں سونے میں کیا نیت کریں گے جی, سوتے اس لیے کہ اٹھ کر فریش ہو کر اللہ کی عبادت کریں گے, جاگنے میں بھی پورا دن اللہ کے لیے گزاریں گے, یہاں تک کہ بیوی سے صحبت کرتے ہیں جب بھی نیت کرتے ہیں کہ سب اللہ کے لیے میں کرتا ہوں. بیوی سے کرتے ہو کیا ہے, بچہ پیدا ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں اضافہ ہوگا, اگر بچہ پیدا ہونے کی عمر نہیں ہے تو سب مجھے دوسرے کو دیکھنے کی ضرورت نہیں, میری بیوی ہے آنکھوں کو بچا لوں گا میں, میری بیوی ہے اس کو بھی ضرورت نہیں پڑے گی. ہر چیز میں, چلنے میں, پھرنے میں, کھانے میں, پینے میں, سونے میں, جاگنے میں, ہر کام کے لیے میں اللہ کے لیے نیت کرتا ہوں, ایسا ہونا چاہیے. یہ نیت کوئی نہیں دیکھتا. یہ حدیث ہے جس سے تھوڑی تسلی ہوتی ہے, وہ اس طرح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ہم لوگ کوئی عبادت کرتے, تجدد پڑھتے یا کوئی بھی عبادت کرتے, صدقہ کرے, خیرات کرتے, لوگ تعریف کر دیتے اللہ کے رسول بہت اچھا کرے جی, تمہاری نماز ماشاءاللہ, تہجد بھی پڑھتے کیا ماشاءاللہ, کیا کریں اللہ کے رسول, ہم چھپ کر ہی کرتے, بتانے کے لیے نہیں کرتے, لیکن لوگ کسی طرح دیکھ لیے کچھ بھی ہو گیا تو تعریف کرتے. تو اللہ کے رسول نے تسلی دی, دل کا آجلو بشرا المومن, اگر دنیا میں کسی نے تعریف کر دی تمہاری نیت نہیں تھی دکھانے کی بتانے کی, سمجھو کہ اللہ کی طرف سے تم کو خوشخبری مل رہی ہے کہ تمہاری عبادت ہونی چاہیے, عبادت کو تم کو کرنا چاہیے, ڈرنے کی ضرورت نہیں, تمہاری نیکی برباد نہیں ہوگی. دیکھیں ہمارے سلف میں کیسے لوگ تھے, کسی کو معلوم نہیں ہونا جو کرتا ہمارے اور اللہ کے درمیان. بہت سارے سلف صالحین ایسے تھے,
रात में ताज्जुद में या सोते वक्त अल्लाह को याद करते, अल्लाह को याद करते ऐसे रोते रोते तकिया भीग जाता। बाजू बीवी है, बीवी को मालूम नहीं, रोते भी इस तरह कि बीवी को मालूम ना हो, वरना बीवी कर हमारे शौहर के दिल में अल्लाह का बड़ा डर है, अभी तारीफ करेगी ना। बस सलफ सालिन ऐसा होते थे, रात में खूब इबादत करते अल्लाह की। जाहिर बात है ज्यादा रात जागेंगे तो चेहरा मुरझा जाता है, आंखें लाल हो जाती हैं, और जरा सूख जाते हैं, ऐसा होता है। हमारे नबी वो रमजान की रातों के अलावा पूरी रात कभी जाकर इबादत नहीं की है, लेकिन कोई कोई इबादत करते हैं तो हम उनको नहीं कर सकते, हराम है, नाजायज है, शौक है उनका। तो क्या करते हैं जब निकलेंगे तो लोग उनका चेहरा देखेंगे, देखकर बोलेंगे भाई रात भर जागा ये, रात भर इबादत किया है, देखो उसका चेहरा कैसा है। इसलिए घर से निकलते वक्त चेहरा अच्छी तरह धो लेते, फ्रेश होने की कोशिश करते, अगर सुरमा है तो वो भी लगा लेते, फ्रेश होकर लोगों के सामने आते, वरना लोग समझ जाएंगे कि सब इबादत किया है। किए है इबादत, डर उतना कि लोग हमारी तारीफ करेंगे, लोग हमको ऐसा बोलेंगे, दिल में फौरन खुशी हो जाएगी, देखो मेरी तारीफ किया ना, कैसे किया ना। वो इसी तरह हज करके आते हैं लोग, तारीफ करें, क्या हज करे माशाल्लाह, गए थे तो आप 70 किलो के थे, अभी तो आप 60 किलो के हो गए, उसका मतलब खूब हज किए, बहुत खुश हो गए। सब चलो हज की नेकी बर्बाद हो जाएगी, कुछ भी उसके अंदर इजाफा कमी हो जाएगी। हर वो चीज जिसकी तारीफ सुनकर हमको खुशी होती है, खुशी होना चाहिए कि अल्लाह कबूल किया होगा, उनकी तारीफ से हमारी खुशी हो जाए, ये शिर्क में आ जाता। इसको बोलते हैं छोटा शिर्क। एक बड़ा शिर्क है जो अल्लाह माफी नहीं करता, गैरुल्लाह की पूजा है, नजर नियाज है, वो सब तो हमने बयान किया है। छोटा शिर्क यानी लोगों का कुछ भी उसके अंदर अमल दखल हो जाता है और उनकी तारीफ सुन के हम भी खुश हो जाते हैं। इस रियाकारी को दूर होने के लिए बहुत सारी चीजें हैं, कैसे दूर करें, एक तो ये है कि नेकी के काम छुप छुपा कर करें, फर्ज नमाज रोजे उसमें सब छुपाने की बात नहीं, वो तो अल्लाह ने फर्ज किया, जमात के साथ आगे पढ़ना है, तहज्जुद की नमाज है, रोना है अल्लाह को याद करके, छुप छुपा के इबादत करने की कोशिश करनी चाहिए, एक बात ये हुई। दूसरी बात ये है दिल के अंदर हिरिस ना होना चाहिए, हिरिस होगी भी तो खुलूस नहीं रहता है, इखलास नहीं रहता है, नीयत में फितूर आ जाता है। जैसे किसी मौली साहब को तकरीर करने बुलाया जाए, भी फला जगह तकरीर है आप आइए, फौरन दिल में पैदा हुआ 2000-3000 तो देंगे ना, चलो आते हैं। देखिए आप पैसे के लिए कितनी अच्छी तकरीर करें, गया सब कुछ गया आपका, पैसे मिले, दुनिया मिली, आखिरत गई आपकी। ऐसे कोई भी नेकी के काम का मुआवजा ख्याल करके पैसा मिलते मुझे, इसलिए आप नेकी के काम करते हैं तो आपकी नेकी बर्बाद हो जाती है, इखलास नहीं रहता है, दिखावा हो जाता है, ऐसी सूरत में भी इंसान को हिर्स नहीं होना चाहिए। और कमाएंगे और रहेगा, ये गलत काम करेंगे, फुलां करेंगे, बाद में तौबा कर लेंगे, ये सब भी हराम काम है, रियाकारी से बढ़कर हराम काम है, इसका भी हमको ख्याल करना चाहिए। जो भी काम करें उसके अंदर कोशिश करें कि लोगों की रजामंदी के लिए, खुशनुदी के लिए हम ये काम नहीं कर रहे हैं, इसलिए छुप छुपा कर करने की बात है। ऐसी चंद चीज़ों से बचेंगे तो रियाकारी से बचेंगे, हमारे अमल कबूल होंगे। आज हम लोग इबादत तो माशाल्लाह करते हैं, लेकिन इसके अंदर रियाकारी कितनी है वो सोचना चाहिए। मसलन कोई आदमी जुमे को आता है, आना चाहिए जल्द से जल्द, लेकिन कोई आदमी जुमे को आता है ये सोचकर मैं लेट से गया तो लोग क्या बोलेंगे, जरा जल्दी जाएंगे, गया आपका काम। लोग सोचे आप मैं जरा लेट से जाऊंगा तो अंदर जगह नहीं मिलेगी, ये सोच कर गए कि लोग मुझे देखेंगे, ये सोचे कि लोग मुझे क्या कहेंगे, जहां भी इस तरह का तसव्वुर ख्याल आ जाता है हमारी नेकियां बर्बाद होती हैं।
لہٰذا اپنے عمل کو ریاکاری سے بچانا بہت ضروری ہے. تو لہٰذا حاجیوں کے لیے استقبال کرنے آپ جائیں گے تو میں نے جو باتیں کہیں ان کا خیال کیجئے. عورتیں اگر محفوظ رہ سکتی ہیں جائیں, کنارے رہیں کسی جگہ, مردوں کے ساتھ گھل مل نہ جائیں, پھول کا ہار وغیرہ ہرگز مت لے جائیے, اور اس طرح معانقہ کرنا جائز ہے. مرد مرد کا, عورتیں عورتوں کا کریں گی, اور رشتہ دار عورتوں کا بھی میں نے ذکر کیا کہ جس آپ کی سگی ہے محرم جس کو کہتے ہیں اس عورت سے ہاتھ ملا سکتے, دوسروں سے آپ کو ہاتھ نہیں ملانا چاہیے. ان ساری باتوں کا خیال کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جتنے حاجی لوٹ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کے حج کو قبول فرمائے, ان کے گناہوں کو معاف فرمائے, ان کے حج کو حج مبرور بنائے. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی ان کو بھی ہر گناہ سے ہر برائی سے بچائے. اللہ تعالیٰ سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے, بدعتوں سے بچائے. اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کی اور سارے مظلوموں کی دنیا میں مدد فرمائے, ان کی حفاظت فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم. الحمد لله العهد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم فضل الإسلام والمسلمين, اللهم أذل الشرك والمشركين, اللهم دمر ديار أعداء الدين, اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وخرق بنيانهم وخالب بين قلوبهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترد عن القوم المجرمين. عباد الله رحمني ورحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأكبر.